विदर्भ ग्रेनाइट एसोसिएशन नागपुर के द्वारा होली स्नेह मिलन कार्यक्रम में चंग महोत्सव का आयोजन किया गया। कार्यक्रमों में चंग, ढब की थाप, घुंघरू की झनकार व बांसुरी की सुरीली आवाज पर श्रोता झूमते नजर आए। राजाराम हवेली में इस होली उत्सव का आयोजन रखा गया, जिसमें सभी व्यापारियों ने भाग लिया और राजस्थानी लोक संस्कृति का जागृत लोक नृत्य और लोक गीतों पर चंग की थाप पर लोगों ने झूमते हुए उत्सव मनाया। उत्सव में स्थानीय चंग पार्टी की ओर से शानदार प्रस्तुतियां दी गईं। गायक कलाकारों ने फाल्गुन व होली के गीत गाए। बड़े बुजुर्गों व युवाओं ने चंग की थाप पर नृत्य किया। कार्यक्रम में आयोजककर्ता संतोषी काबरा, किशन लाल पवार, संदीप दायमा, शारदा आदि ने प्रमुखता से उपस्थित होकर कार्यक्रम को सफल बनाया। सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज राजाराम हवेली में ये जो प्रोग्राम हो रहा है, ये व्यापारी मित्र मंडल, जिसमें मार्बल टाइल्स के व्यापारी और हमारे मिलने वाले सभी स्नेह प्रेमी हैं, उन लोगों के सबके साथ हम ये होली का चंग का कार्यक्रम विगत 5 वर्षों से करते आ रहे हैं। बड़े आनंद और उत्साह के साथ हमारे सभी भाई लोग यहाँ पर आते हैं और बड़े आनंद के साथ और उल्लास के साथ इस कार्यक्रम को संपन्न करते हैं। सात्विक ठंडाई का आनंद लेते हैं, सात्विक भोजन का आनंद लेते हैं और हम एक दूसरे से मिलजुल करके इस कार्यक्रम को बड़े आनंद के साथ आगे बढ़ाते हैं। बोल सियावर रामचंद्र की। धन्यवाद विशियन, धन्यवाद नागपुर के सभी दर्शक। ये आज हम होली का हमारे ग्रेनाइट मर्चेंट की एसोसिएशन की तरफ से सभी पदाधिकारी इसके अंदर है, इन लोगों के सहयोग से ये प्रोग्राम संपन्न हो रहा है। हमारा मुख्य मकसद यही है कि हमारी ये राजस्थानी भाषा के अंदर ये लोक संस्कृति कार्यक्रम है, जिसको हम हर लोगों तक पहुँचाएं। आज के ज़माने में सब लोग मोबाइल से जुड़े हैं, कोई फेसबुक से जुड़ा है, कोई इंस्टाग्राम से जुड़ा है, लेकिन थोड़ा समय अगर इससे लगा के देखेंगे तो अपनी ये पुरानी संस्कृति चाहे किसी भी देश प्रदेश की हो जीवित रहेगी, यही इसका मेन उद्देश्य है। मैं पुनः हमारे एसोसिएशन के पदाधिकारियों का धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने हमें मौका दिया यहाँ आने का और बहुत से लोग बाहर से आके इस कार्यक्रम को देखते हैं। धन्यवाद BCN, धन्यवाद यहाँ के सभी पदाधिकारियों का। कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ अक्षय अंसारी, BCN न्यूज़ नागपुर।